Hello everyone, welcome back to my channel Easy Learning with Himal. So this is a very important video for class 9 students who are preparing for their term 1 exams. मैं आपको बच्चे Beehive book के आपके जितने भी chapters है जो term 1 में आ रहे हैं उसके मैं आपको top 30 MCQs कराऊंगा. तो total 30 MCQs कराऊंगा. ये MCQs बहुत इंपॉर्टेंट है term 1 के लिए. मैंने हर चैप्टर से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट MCQs यहाँ पे सॉर्ट आउट किए जिसकी आज हम प्रैक्टिस करेंगे और पूरे Beehive book के चैप्टर्स एक सिंगल वीडियो में आज हम करेंगे कवर. तो अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड हिट द बेल आइकन टू सो दैट आपको नोटिफिकेशंस भी मिल जाए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक भी जरूर करना. तो स्टार्ट करते हैं बच्चे. सबसे पहला चैप्टर आपका है द फन दे हैड. तो फन दे हैड के एमसीक्यूज के साथ स्टार्ट करते हैं. पहला क्वेश्चन है अकॉर्डिंग टू टॉमी द रियल बुक वॉज. टॉमी के अकॉर्डिंग रियल बुक क्या थी? बोरिंग, वेस्ट, रॉन्ग या फिक्शन. तो बच्चे इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है वेस्ट. वेस्ट क्यों? क्योंकि टॉमी को लगता था कि जो रियल बुक है मतलब जो एक्चुअल बुक्स है जो हम पढ़ते हैं आजकल वो तो स्टोरी फ्यूचर में लिखी गई है, वहां पे सिर्फ टेली बुक्स ई बुक्स होती थी. तो जो रियल बुक है उस पर वर्ड सेम रहते हैं. एक बार अगर हमने पढ़ ली वो वाली बुक तो फिर उस पर वर्ड्स चेंज होने वाले नहीं है. तो टॉमी के अकॉर्डिंग जो रियल बुक है वो टोटली वेस्ट है. अगला क्वेश्चन, ऑन विच डेट डिड मागी मेक एन एंट्री इन अ डायरी अबाउट स्कूल्स. देखो ये आपका चैप्टर यहीं से स्टार्ट होता है कि इस पर्टिकुलर डेट पे मार्गी ने डायरी लिखी थी. तो आपको याद रखना है इट इज 17th मई 2157. 17th मई 2157 क्योंकि फ्यूचर की स्टोरी है. अगला क्वेश्चन, हाउ मेनी सब्जेक्ट्स आर मेंशन्ड इन दिस चैप्टर. ये वाला क्वेश्चन आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है बट अगर आप ध्यान से देखो चैप्टर में 3 सब्जेक्ट्स के बारे में मेंशन किया गया था. हिस्ट्री, अरिथमेटिक्स एंड ज्योग्राफी. अरिथमेटिक्स मींस रिलेटेड टू मैथ्स ओनली. तो 3 सब्जेक्ट्स हिस्ट्री, मैथ्स और ज्योग्राफी 3 सब्जेक्ट्स के बारे में बच्चे नोटिस किया गया था चैप्टर में. सो आंसर है 3. अगला क्वेश्चन, वाई वर द पेजेस ऑफ द ओल्ड बुक येलो एंड क्रिंकली. कि ओल्ड बुक जो थी उसके जो सॉरी नॉट ओल्ड, ये तो उसका आंसर ही मैंने बोल दिया. जो बुक थी उसके पेजेस येलो क्यों थे और रिंकल्ड क्यों थे? तो उसका एक ही आंसर है बच्चे, क्योंकि वो बुक बहुत पुरानी थी. सो आंसर इज ए, इट वॉज अ वेरी ओल्ड बुक. ठीक है, बहुत पुरानी बुक थी. 100-150 ईयर्स पुरानी बुक थी जिसकी वजह से उसके पेजेस येलो हो गए थे, क्रिंकली हो गए थे. अगला क्वेश्चन, व्हाट वॉज मार्गी स्कॉर्नफुल अबाउट. स्कॉर्नफुल क्या होता है? स्कॉर्नफुल इज एंगर. ठीक है, मार्गी किसको लेके काफी ज्यादा एंग्री थी? द रियल बुक, स्कूल, ई बुक या टॉमी. सो आंसर इज स्कूल. तो मार्गी को अपना स्कूल बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था बिकॉज वो टोटली ऐसा स्कूल था कि घर पे बैठ के सब कुछ करना है, काफी उसको बोरिंग लगता था. तो इसलिए इसका आंसर है स्कूल. हाउ मच टाइम वॉज टेकन टू रिपेयर टॉमीज टीचर. तो देखो स्टोरी में ऐसा होता है कि मार्गी का जब टीचर को रिपेयर करते हैं तो वो 2 आवर्स में रिपेयर हो जाता है और उसको होप होती है कि उसका टीचर को रिपेयर होने में उतना ही टाइम लगेगा जितना टॉमी को लगा था. तो टॉमी को कितना लगा था? 1 मंथ. तो 1 मंथ लगा था टॉमी के टीचर को रिपेयर होने में. अगला हम करेंगे बच्चे साउंड ऑफ म्यूजिक पे एमसीक्यूज. एवेलिन ग्लेनी, साउंड ऑफ म्यूजिक पार्ट 1. क्वेश्चन है व्हेन वाज एवेलिन्स डेफनेस नोटिस. कि पहली बार एवेलिन की डेफनेस कब नोटिस की गई थी? वो तब की गई थी बच्चे जब वो 8 ईयर्स ओल्ड थी. सो व्हेन शी वाज 8. अगला क्वेश्चन, हु हेल्प्ड एवेलिन टू कंटिन्यू विद हर म्यूजिक. सबसे ज्यादा मोटिवेशन एवेलिन ग्लेनी को किसने दी थी? किसने मोटिवेट किया था कि अपने म्यूजिक के साथ कंटिन्यू रहो? अगर आप सुन नहीं भी सकती हो म्यूजिक तो किसने बताया था उनको कि वो अपने स्किन से फील कर सकती है म्यूजिक, वाइब्रेशंस फील कर सकती है? दैट वाज रॉन फॉब्स, जो परक्यूशनिस्ट थे, जो म्यूजिशियन थे, रॉन फॉब्स. अगला, which places had Evelyn worked for? Poor children, prisons and hospitals, schools or none of the above. तो एवलिन को सबसे ज्यादा अच्छा लगता था फ्री कॉन्सर्ट करना कहाँ पे? प्रिजन्स में और हॉस्पिटल्स में. एवलिन लिव्ड इन, वेरी इंपॉर्टेंट, एवलिन कहाँ रहती थी? स्कॉटलैंड, मॉस्को, फिनलैंड और थाईलैंड. तो बच्चे स्कॉटिश गर्ल है एवलिन, शी यूज्ड टू लिव इन स्कॉटलैंड. अब हम करेंगे बच्चे साउंड ऑफ म्यूजिक पार्ट 2 पे एमसीक्यूज. दैट इज योर बिस्मिल्लाह खान की स्टोरी. तो फर्स्ट क्वेश्चन, ऑफ द फॉलोइंग विच इज बिस्मिल्लाह खान कॉम्पोजिशन. तो बिस्मिल्लाह खान ने बॉलीवुड में भी काम किया था. तो इनमें से कौन सी उनकी कॉम्पोजिशन है? दिल का खिलौना है टूट गया, मेरे खुदा मुझको ना भूलना, मैं तेरे दर पर आया नूर, ये दिल का तराना है. तो अगर आप चैप्टर डिटेलिंग में पढ़ोगे बच्चों तो आपको आंसर मिल जाएगा. दिल का खिलौना है टूट गया उनका एक सॉन्ग था जिसको उन्होंने कंपोज किया था. अगला क्वेश्चन, ऑन 15 अगस्त 1947 विच राग वाज प्लेड बाय बिस्मिल्लाह खान फ्रॉम द रेड फोर्ट. तो बिस्मिल्लाह खान ने 15 अगस्त 1947 को जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था रेड फोर्ट पे शहनाई बजाई थी. तो कौन सा राग उन्होंने गाया था? राग का नाम याद रखना है, राग काफी, KAFI याद रखना बच्चे, बुक में मेंशन्ड है. MCQ आ सकता है राग काफी. हु वॉज अली बख्श. तो बिस्मिल्लाह खान की स्टोरी में अली बख्श के बारे में भी बताया गया. तो अली बख्श कौन थे? बिस्मिल्लाह खान के मामा जी थे. तो मामा जी कौन होते हैं? मैटरनल अंकल. तो आप क्या लिखोगे? बिस्मिल्लाह मैटरनल अंकल.
अगला क्वेश्चन, वेयर डिड बिस्मिल्ला खान रेगुलरली गो टू सिंग भोजपुरी थलता? तो भोजपुरी रिचुअल जो उनकी बुक्स होती थी, रिलीजियस बुक्स होती थी, उसमें जो सॉन्ग्स लिखे होते थे, वो बिस्मिल्ला खान कहाँ पे जाके पढ़ते थे? बिहारी जी टेम्पल, जामा मस्जिद, रामापूर्वा टेम्पल, दुर्गा टेम्पल, तो चैप्टर में मेंशन्ड है बच्चे। लॉर्ड कृष्णा के मंदिर में जाके वो पढ़ते थे, दैट इज बिहारी जी टेम्पल। नेक्स्ट बच्चे, व्हाट वाज द सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन फॉर बिस्मिल्ला? तो बिस्मिल्ला खान सबसे ज्यादा कहाँ पे इंस्पायर होते थे, कहाँ पे उनको अपने शराई सीखना पसंद था? ऑप्शन है रेड फोर्ट, रॉयल प्लेसेस, गंगा घाट है नन। तो ऑप्शन है बच्चे गंगा घाट, क्योंकि आप चैप्टर में आपने पढ़ा होगा बिस्मिल्ला खान रिवर गंगा के साथ काफी ज्यादा अटैच थे। ठीक है, ओके आगे बढ़ते हैं और अगले चैप्टर के एमसीक्यूज करते हैं, दैट इज द लिटिल गर्ल। और फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, द पिन कुशन गिव वर मेड अप ऑफ व्हिच ब्यूटीफुल पीस ऑफ? तो पूछा जाता है वो जो पिन कुशन बनाती है केजिया, वो कौन से कलर का होता है? तो याद रखना बच्चे येलो कलर का, येलो कलर का सिल्क होता है। When Kezia's father arrived in a room with the ruler, she went hiding. तो केजिया ने उसके फादर की स्पीच सारी फाड़ दी थी। अब जब उसके फादर उसको मारने आते हैं तो डर से कहाँ छुप जाती है? तो बेड पे कुछ कपड़े पड़े होते हैं, वो कपड़ों के बीच में चली जाती है। तो ये मत भूलना, काफी बच्चे मार्क कर देते हैं इसका आंसर अंडर द बेड। तो अंडर द बेड आंसर नहीं है, दैट इज अंडर द बेड क्लोथ्स। अगला क्वेश्चन, व्हाट डिड केजियास फादर डू ऑन संडेज? तो संडे को केजिया फादर क्या करते थे? वो ना काफी थके रहते थे अपने वर्क से, तो संडे को वो अपना पूरा रेस्ट करते थे, अपनी नींद पूरी करते थे। तभी केजिया थोड़ा डिसअपॉइंटेड रहती थी कि मेरे पापा मेरे साथ नहीं खेलते हैं। तो आंसर क्या है? ही यूज्ड टू हैव साउंड स्लीप टू टेक रेस्ट। अगला क्वेश्चन, केजिया वॉज बीटन अप विद द रूलर बाय हर फादर बिकॉज? तो आपको पता है कि केजिया को मार पड़ती है अपने फादर से स्केल से, क्यों? क्योंकि जो फादर ने स्पीच देनी होती है ऑफिस में, केजिया उसको फाड़ देती है, क्योंकि वो वही चीज फिल कर देती है पिन क्वेश्चन में। तो आंसर क्या है? शी टॉर्न डाउन द पेपर्स ऑफ हर फादर्स स्पीच। अगला क्वेश्चन, व्हाई वॉज केजिया लेफ्ट एट होम अलोन विद हर कुक? तो एक दिन केजिया सिर्फ अपने कुक के साथ ही अलोन होती है, क्यों? उसकी मदर और ग्रैंड मदर कहाँ होती हैं? वो हॉस्पिटल गई होती हैं। ठीक है, याद रखना, जब उसकी मदर और ग्रैंड मदर हॉस्पिटल जाती है तो शी इज लेफ्ट अलोन विद हर कुक। तो आंसर है व्हेन हर मदर एंड ग्रैंड मदर वेंट टू द हॉस्पिटल। नेक्स्ट हम करने वाले हैं बच्चे अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड, जो एल्बर्ट आइंस्टाइन की स्टोरी है, इसके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। So Albert's work on general theory of relativity was proclaimed by newspaper as, तो जो relativity की थ्योरी दी थी एल्बर्ट आइंस्टाइन ने, तो न्यूज़पेपर में क्या हेडलाइंस बनी कि वो किस चीज का रेवोल्यूशन लाया बच्चे? टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन, सॉरी साइंटिफिक रेवोल्यूशन। तो ये आपको याद रखना है कि इन द वर्ल्ड ऑफ साइंस ये बहुत बड़ा एक रेवोल्यूशन था। तो आंसर क्या है? अ साइंटिफिक रेवोल्यूशन। अगला क्वेश्चन, एट व्हाट एज डिड आइंस्टाइन पास अवे? ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अनफॉर्चुनेटली व्हेन डिड आइंस्टाइन पास अवे? उनकी एज क्या थी? दैट ही वाज 76 इयर्स ओल्ड। याद रखना, व्हेन ही वाज 76 इयर्स ओल्ड ही पास्ड अवे। आइंस्टाइन वाज डीपली शेकन टू द डिस्ट्रक्शन कॉज्ड बाय, तो आइंस्टाइन सबसे ज्यादा किससे डिस्टर्ब्ड हुए थे? जो नागासाकी हिरोशिमा जापान में जो बॉम्ब गिरा था, एटॉमिक बॉम्ब एक्सप्लोजन हुआ था, उससे वो सबसे ज्यादा डिस्टर्ब थे। तो इसका आंसर क्या है? एटॉमिक बॉम्ब एक्सप्लोजन इन जापानीज सिटीज। विद होम डिड आइंस्टाइन फॉल इन लव? तो आइंस्टाइन की वाइफ कौन थी? ठीक है, किसके साथ ही वॉज रोमांटिकली इन्वॉल्व, ये आपको बताना है, ये बताया भी है चैप्टर में, दैट इज मेल्विया मैरिक। तो आंसर नाम रखना, आंसर याद रखना है आपको। नेक्स्ट लास्ट चैप्टर पे करने वाले हम एमसीक्यूज, माय चाइल्डहुड जो स्टोरी है एपीजे अब्दुल कलाम जी की। तो करते हैं स्टार्ट। इन विच स्टैंडर्ड अब्दुल वाज व्हेन द टीचर विद द कंजर्वेटिव माइंड हैड कम टू हिज क्लास? तो वो साइंस का टीचर था और जब वो क्लास में आया तो उस वक्त अब्दुल 5th क्लास में थे। तो 5th आंसर है। The name of the marriage site situated in the middle of the pond near to Abdul's house. So अब्दुल के घर के पास एक पॉन्ड था, उसके मिडल में एक मैरिज साइट सिचुएटेड थी, उसका क्या नाम था? कल्याण मंचा, रमा तीर्था, तीर्था भारतीय रामा मंदिर। आंसर इज रमा तीर्था। याद रखना बच्चे, रामा तीर्था उस मैरिज साइट का नाम था। सिवासुब्रमण्यस एक्सपेक्टेशन फॉर अब्दुल कलाम वाज, तो उनकी क्या एक्सपेक्टेशन थी? उनकी ये एक्सपेक्टेशन थी कि अब्दुल कलाम इतने वेल एजुकेटेड बन जाए कि वो जो एजुकेटेड लोग हैं हमारी सोसाइटी के, उनका लेवल तक वो पहुंच जाए। वो उनका मेन मोटिव था। ये नहीं था कि प्रेसिडेंट बन जाए, प्राइम मिनिस्टर बन जाए, वो उनका मोटिव नहीं था। तो शी वांटेड दैट अब्दुल विल बी इक्वल टू हाईली एजुकेटेड पीपल ऑफ बिग सिटीज। Which author's line did Abdul's father quote in the end of the chapter? याद रखना, अब्दुल के फादर ने बहुत ब्यूटीफुल लाइंस कोट करी हैं एंड में, और वो किसने लिखी थी? खालिल गिब्रान। याद रखना, लिखा भी, उन्होंने मेंशन भी किया चैप्टर के एंड में कि खालिल गिब्रान ने ये लाइंस लिखी थी।
अब्दुल्स फादर बिलीव्ड इन, सो अब्दुल के फादर किस में बिलीव करते थे? फ्रीडम ऑफ थॉट्स में, कम्युनल डिफरेंस में, कास्ट सिस्टम में, सुपरनैचुरल पावर में। तो अब्दुल के जो फादर थे उनका बहुत ही ओपन माइंड था, वो फ्रीडम ऑफ थॉट्स में बिलीव करते थे। लास्ट क्वेश्चन, इसमें काफी बच्चों को गलती होती है। इंडिया विल बिल्ड देयर ओन इंडिया, हु सेड दिस? सबको लगता है कि माय चाइल्डहुड चैप्टर का क्वेश्चन है तो अब एपीजे अब्दुल कलाम होगा, बट ऐसी बात नहीं है। एपीजे अब्दुल कलाम ने खुद अपने चैप्टर मेंशन किया है कि वो इस लाइन से काफी इंस्पायर्ड थे जो लिखी थी महात्मा गांधी ने, कि इंडिया विल बिल्ड देयर ओन इंडिया। तो याद रखना इसका आंसर एपीजे अब्दुल कलाम नहीं है, द आंसर इज महात्मा गांधी। ओके गाइस, सो दैट वाज ऑल अबाउट टुडेज वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आ गई, टॉप 30 एमसीक्यूज करना में आपको मजा आया, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ये वीडियो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दो। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिख देना। और अगर क्लास 9th आपको ग्रामर पढ़नी है या चैप्टर्स की डिटेलिंग में एक्सप्लेनेशन देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया है, चेक कर लेना। ठीक है, सो थैंक यू गाइज, हैव अ वेरी नाइस डे।